Good morning, students. From today, we are going to start our English book again. And we are going to start with our poem 1, Little Things. And its poetess is Julia A. Carney. Who is the poetess of this poem? Julia A. Carney. The sweaters we wear during winter to ward off cold are made by knitting together hundred of little knots of wool. ये कह रहे हैं कि जो हम सर्दियों में स्वेटर डालते हैं ठंड को दूर भगाने के लिए, वो किससे बनती है? आपने देखा होगा, आप डालते भी हो, जब ऊन के धागे की बहुत सारी गांठें, उसको बुना जाता है एक साथ, बहुत सारी गांठें लगाई जाती है तो उसे स्वेटर बनती है. ये कह रहे हैं कि what do you think would happen if one or two of these little knots of your sweater get torn or cut while playing. ये कह रहे हैं क्या होगा जब आप खेल रहे हो या by chance आपकी स्वेटर में कट लग जाए या उसकी एक दो गांठें खुल जाएं, तो क्या होगा आपकी स्वेटर का, क्या होगा? वो तो एक गांठ से ही अगली गांठ जुड़ी हुई होती है स्वेटर की, तो पूरी की पूरी स्वेटर उधड़ जाएगी, अनरेवल हो जाएगी. तो ये कह रहे हैं कि एवरी लिटिल नॉट इन द स्वेटर इज़ इम्पोर्टेंट एज दे जॉइन टुगेदर टू क्रिएट इट. ये हर छोटी छोटी गांठ जरूरी है जब हमने उसको बनाते वक्त लगाई थी. ओके, अगर थोड़ी सी भी वो कहीं से कट जाएगी या थोड़ी कोई भी गांठ खुल जाएगी, वो तो पूरी स्वेटर उधड़ जाएगी ना. इसीलिए कह रहे हैं कि छोटी छोटी चीज़ों को मिलाकर ही बड़ी चीज़ें बनती हैं. जैसे एक एक गांठ लगा के हमने स्वेटर बनाई, एक एक ईंट से हम दीवार बनाएंगे, एक एक अगर हम पेज जोड़ दें तो वो नोटबुक बन जाएगी, बुक बन जाएगी. उसी तरह अगर छोटी छोटी चीज़ों को मिला दिया जाए तो उनसे ही बड़ी चीज़ें बनती हैं. ओके, द पोएम दैट वी आर गोइंग टू रीड today written by Julia A. Carney and she was an American poetess. Okay, not Indian, American poetess. Let's read. Here is a poem telling us that big things are not possible without little things. ये कह रहे हैं कि इस पोएम में हमें ये बताया गया है कि बड़ी चीज़ें पॉसिबल नहीं हैं किसके बिना, छोटी चीज़ों के बिना, क्योंकि छोटी छोटी चीज़ें मिला के ही तो बड़ी चीज़ें बनती हैं. ओके, लिटिल ड्रॉप्स ऑफ वाटर, लिटिल ग्रेन्स ऑफ सैंड मेक द माइटी ओशियन. माइटी मीन्स ह्यूज, बहुत बड़ा. एंड द ब्यूटीशियस लैंड. What is she saying? Little drops of water, little grains of sand make the mighty ocean and the beauteous land. Means she wants to say that little things have great importance in our life. Look, ye keh rahe hain ki ocean kaise bana? कैसे बना? एन ओशियन इज़ मेड अप ऑफ लिटिल ड्रॉप्स ऑफ वाटर. बड़ा ओशियन तो तभी बनेगा जब छोटी छोटी पानी की बूंदें जाके उसमें मिलेंगी, है ना. एंड और ये कह रहे हैं कि लिटिल ग्रेन्स ऑफ सैंड मेक द ब्यूटीशियस लैंड. छोटी छोटी रेत से, थोड़ी थोड़ी रेत से इकट्ठी होगी तो ही तो जाके ब्यूटीशियस लैंड बनेगी. ओके, ये कह रहे हैं कि जब पानी की एक एक बूंद मिलती है तभी तो समुद्र महासागर बनते हैं. इसी प्रकार ही जब थोड़ी थोड़ी मिट्टी, थोड़ी थोड़ी रेत, थोड़ी थोड़ी मिट्टी मिलती है तो क्या होती है, एक सुंदर धरती बनती है. ओके, लिटिल थिंग्स हैव ग्रेट इम्पोर्टेंस इन अवर लाइफ. ओके, एवरी बिग एंड माइटी थिंग इज़ मेड अप ऑफ लिटिल थिंग्स. हर बड़ी से बड़ी चीज़ किससे बनती है? छोटी छोटी चीज़ों को मिलाकर. जैसे समुद्र महासागर किससे बने? पानी की बूंदों को मिलाकर. एंड द लिटिल मोमेंट्स हम्बल थ्रो दे बी मेक द माइटी एजेस ऑफ एटर्निटी. ओके, एटर्निटी क्या होता है? हम हिंदी में पढ़ते हैं अमर,
पढ़ते हैं ना हिंदी में अमर, तो एटर्निटी क्या होता है? अमर. ओके. एंड द लिटिल मोमेंट्स हम्बल दो मे बी शी वांट्स टू से दैट ऑल द लिटिल मोमेंट्स ऑफ आवर लाइफ इवन दो दे आर स्मॉल एंड हम्बल. ये कहने की हमारे लाइफ के हर छोटा सा छोटा मोमेंट, चाहे वो छोटा हो चाहे वो ज़्यादा गर्व वाला ना हो, लेकिन क्या होता है कि कलेक्टिवली टर्न इंटू एजेस एंड दीज एजेस मेक्स एटर्निटी. ये कह रहे हैं ये छोटी छोटी चीज़ें मिलकर ही हमें बहुत बड़ी खुशी दे देती हैं. छोटे छोटे ज़िंदगी के पल भी हमें बहुत बड़ी खुशियाँ दे देते हैं और ये हमेशा के लिए ही हमें यादगार बनाते हैं और ये पल हमेशा के लिए हमारे पास यादगार यादों के रूप में रहते हैं. ओके. अमरत्व, एटर्निटी मीन्स अमरत्व, मतलब अनंत काल तक हमें याद रहते हैं. सो आवर लिटिल एरर्स लीड द सोल अवे फ्रॉम द पथ्स ऑफ वर्च्यू इंटू सिन टू स्ट्रे. ओके. वर्च्यूज क्या होता है? अच्छाई. ओके. एरर्स गलतियाँ, सिन बुराई, स्ट्रे होता है भटका देना, हमें उसमें गुम कर देना. ये लाइन्स क्या कह रही हैं हमें? सो आवर लिटिल एरर्स लीड द सोइल अवे डैट आवर स्मॉल मिस्टेक्स कैन क्रिएट अ ह्यूज डिफरेंस इन लाइफ. ये कह रहे हैं कि हमारी छोटी छोटी गलतियां भी हमारे जीवन में बहुत बड़ा बदलाव ला सकती हैं. ओके. एंड लीड द सोल अवे एंड दीज लिटिल एरर्स कैन लीड आवर माइंड एंड सोल अवे फ्रॉम द पाथ ऑफ वर्च्यू, हमें अच्छाई के रास्ते से दूर ले जा सकती हैं. कह रहे हैं हमारी जीवन में छोटी छोटी गलतियां भी हमारे जीवन में बड़े बदलाव ला सकती हैं और हमें अच्छाई के रास्ते से बुराई के रास्ते पर लाकर भटका सकती हैं. ओके. तो हमें अपनी गलतियों से खुद ही सीखना होगा और गलतियां करने से बचना भी होगा. ओके. वी शुड प्रिवेंट अवर सेल्फ फ्रॉम मेकिंग स्मॉल मिस्टेक्स, हमें छोटी छोटी गलतियां करने से बचना होगा क्योंकि हमारी छोटी छोटी गलतियां ही हमें हमारे अच्छाई के रास्ते से हटाकर बुराई के रास्ते पर भटका सकती हैं. लिटिल डीड्स ऑफ काइंडनेस लिटिल वर्ड्स ऑफ लव मेक आवर अर्थ एन एडन लाइक द हेवन अबव. डीड्स मीन्स कार्य, काम, एडन मीन्स स्वर्ग. ओके. शी वांट्स टू से दैट हाउ लिटिल डीड्स ऑफ काइंडनेस मेक ऑल द डिफरेंस. ये कह रहे हैं कि हमारा छोटा छोटा अच्छाई का कार्य भी हमारे जीवन में बहुत बड़ा बदलाव ला सकता है. ओके. सो लिटिल डीड्स ऑफ काइंडनेस एंड लिटिल वर्ड्स ऑफ लव आर ग्रेटली रिस्पॉन्सिबल फॉर चेंजिंग अवर लाइफ. ओके. छोटे छोटे अच्छे कार्य और थोड़े से प्यार से बोले गए शब्द भी हमारे जीवन में बहुत बड़ा बदलाव ला सकते हैं. मेक अवर अर्थ एन एडन, और वो हमारी धरती को भी स्वर्ग बना सकते हैं, लाइक द हेवन अबव, जैसा कि एक स्वर्ग ऊपर भी है. ओके. ये कह रहे हैं कि हमारे छोटे छोटे अच्छे कार्य और हमारे छोटे थोड़े थोड़े प्यार से बोले गए बोल भी हमारी ज़िंदगी को, हमारी धरती को स्वर्ग बना सकते हैं, जैसा कि एक स्वर्ग ऊपर भी है. ओके. नाउ व्हाट यू लर्न फ्रॉम दिस पोएम. She wants to say that our life is made up of little things and little moments. हमारी जो ज़िंदगी है वो छोटी छोटी चीज़ों और छोटे छोटे पलों से मिलकर ही बनी हुई है. And we should cherish and enjoy these little moments. और हमें इन छोटे छोटे खुशी के पलों को enjoy करना चाहिए. Okay? Enjoy the little things in life because one day You will look back and realize they were the big things. अभी अगर हम इन छोटी छोटी चीज़ों को enjoy करेंगे तो जब आप बड़े हो जाओगे तो आपको पता चलेगा कि वो छोटी छोटी चीज़ें भी कितनी बड़ी थी. ओके. अंडरस्टूड डैट
Big things are not possible without little things.